किसान के पास बहुत सारी मुर्गियां हैं। हर दिन अंडों की बारिश होती है। दूसरे कोने में किसान के कबूतर हैं। सब अंडे दे रहे सिवाय एक के। एक प्यारा सा कबूतर उदास बैठा है। किसान गुस्से में, जो अंडा नहीं देगा वो यहाँ नहीं रहेगा, कबूतर को भगा देता है। कबूतर रोता हुआ मुर्गी के पास जाता है। कबूतर, मैं अंडा नहीं दे सका, मुझे घर से निकाल दिया। मुर्गी थोड़ी देर सोचती है, फिर मुस्कुराती है। मुर्गी, अरे अंडा नहीं सही, दिल तो है तेरा, चल अब मेरा घर तेरा घर। कबूतर अब मुर्गी के साथ रहने लगता है। दोनों साथ में खेलते, खाते और हंसते हैं। क्या तुमने अभी भी हमें लाइक सब्सक्राइब नहीं किया?